وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ ثُمَّ لْيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ وَقَالَ اللَّهُ تَعَالَى وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، حج اورینٹیشن پروگرام میں فیصل ٹریولز کی طرف سے آپ تمام حضرات کا استقبال ہے، خوش آمدید ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں اس سال یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم اس کی گھر کی زیارت کے لیے سفر کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس سفر کو آسان فرمائے اور قبول فرمائے۔ دنیا میں انسان ملکی اور بیرونی بہت سارے سفر کرتا ہے اور ہر ایک سفر کا ایک الگ تجربہ لوگوں کو ہوتا ہے، لیکن یہ سفر انسان کی زندگی کا سب سے اہم اور بابرکت، مبارک اور باسعادت سفر ہے۔ یہ سفر خالص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کرنے کے لیے ہے۔ انسان زندگی میں تجارت کے لیے سفر کرتا ہے، گھومنے کے لیے سفر کرتا ہے اور مختلف مقاصد کے لیے سفر کرتا ہے، تو ظاہر ہے جس مقصد کے لیے وہ سفر کر رہا ہے وہی اس کا مطمح نظر ہوتا ہے اور وہی اس کا ٹارگیٹ ہوتا ہے۔ لیکن ہمارا یہ سفر نہ تو تجارت کے لیے ہے اور نہ ہی کسی دنیاوی شہرت یا کسی کام کے لیے ہے، بلکہ یہ خالص اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے ہے۔ سفر حج پر نکلنے سے پہلے ہمیں اپنی نیت کو بالکل خالص کر لینا چاہیے۔ خالص نیت کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور صرف اسی کے لیے۔ قرآن مجید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے اعلان کرایا، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے میری نماز، میری قربانی،
मेरी ज़िंदगी, मेरी मौत, सब कुछ अल्लाह के लिए है। वो अल्लाह जिसका कोई शरीक नहीं है, वो अकेला है और वही इबादत का मुस्तहिक है। तो सबसे पहली चीज़ हम सब के जहनों में ये होनी चाहिए कि हम अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए और इस्लाम ने जो फरीज़ा साहिब इस्तेतात मुसलमानों पर लाजिम किया है उसकी अदायगी के लिए जा रहे हैं, न कि अपने नाम के साथ हाजी का टाइटल लगाने के लिए। खाली अगर सिर्फ़ टाइटल हासिल करने के लिए कोई जाता है तो ये समझना चाहिए कि वो सफ़र के बुनियादी मकासद से वाकिफ़ नहीं है। सफ़र के बुनियादी मकासद अगर हम जान लें और उन्हें हासिल करने की कोशिश करें तो फिर हमें टाइटल की फ़िक्र नहीं होगी कि हमारे नाम के साथ टाइटल लगता है कि नहीं लगता है। दूसरी चीज़ ये है कि सफ़र पर निकलने से पहले हर एक को अपने घर में वसीयत लिखकर जानी चाहिए। मुराद ये है कि हम सफ़र पर निकल रहे हैं, एक महीने के बाद वापसी होगी, कल क्या होगा, थोड़ी देर के बाद क्या होगा, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। इसलिए अपने बच्चों को अपने मामलात के बारे में, लेन देन के बारे में सब कुछ लिखकर घर में छोड़कर जाना चाहिए। ये एहतियात का तकाजा है। इसके अलावा अगर किसी का हक हमारी तरफ है, बनता है, तो हमें उस हक की अदायगी सफ़र से पहले कर लेनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत मारूफ़ और मशहूर हदीस है जिसमें आपने फरमाया कि जो आदमी हज करता है और उसमें कोई बेहयाई, फहश और बुराई और गुनाह का काम नहीं करता है तो वो गुनाहों से इस तरह पाक होता है कि जैसे आज ही वो माँ के पेट से पैदा हुआ है। लेकिन ये जो गुनाहों की धुलाई है, गुनाहों की सफाई है, इनमें हुकूकुल इबाद नहीं आते हैं। हुकूकुल इबाद उस वक्त तक माफ़ नहीं होते हैं जब तक साहिब मामला से हम अपने मामले को साफ न कर लें। हुकूकुल इबाद का माना है बंदों के हुकूक़। हमारी तरफ किसी का पैसा है, ज़मीन का कोई मसला है, कोई और चीज़ है, इस तरह के जितने मामलात हैं उनको हमें क्लियर करना चाहिए और जो साहिब मामला है जिसका हक हमारी तरफ बनता है उससे अपने मामलात को साफ कर लेना चाहिए सफ़र से पहले। ये बहुत ज़रूरी है। और जब हम अपने हुकूकुल इबाद वाले मामलात को साफ़ कर लेंगे तो बिला शुबा फिर हम मुकम्मल तौर पर गुनाहों से पाक लौटेंगे। खाली सगीरा गुनाह ही नहीं बल्कि हुकूकुल इबाद से मुतालिक जो चीज़ें हमारे ज़िम्मे हैं वो भी साफ़ हो जाएंगी। तो इसलिए ये सब ज़रूरी है। सफ़र पर निकलने के लिए आप हज़रात माशाल्लाह तालीम याफ्ता हैं, जितना हल्का आदमी अपने साथ सामान रखेगा उतना ही सफ़र उसका आसान होगा और ज़रूरत से ज़ायद सामान ना हो, ज़रूरत के कपड़े हों और उसके साथ जो आपकी ज़रूरियात हैं, ज़रूरी दवाइयां हैं, ये सारी चीज़ें आप अपने साथ लेकर जाएं। गैर ज़रूरी सामान अपने टेचियों में ना भरें कि ये भी रख लो, ये भी रख लो, और पता चला कि इतने कपड़े रख लिए कि वहाँ कुछ कपड़ों का नंबर ही नहीं आया कि वो पहने जाएंगे या नहीं पहने जाएंगे, वो इसी तरह से ले आए वापस। ऐसा आम तौर पे होता है। तो सफ़र में जितना भी हल्का सामान रहेगा उतना हम में से हर एक के लिए बेहतर होगा। तो पैकिंग करते हुए इन सब चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है।
आपको एहराम दिल्ली एयरपोर्ट से ही पहनना है, एहराम की चादरें। तो इस बात को जहन में रखिए कि आप जो अपना हैंड कैरी बनाएंगे तो एहराम की दोनों चादरें हैंड कैरी में रखिए, लगेज वाले सामान में मत रखिए, क्योंकि आप काउंटर पर जब सामान दे देंगे बेल्ट पर तो वो चला जाएगा हवाई जहाज में। अगर एहराम की चादरें उसमें चली गईं तो वो आपको सामान जिद्दा जाकर मिलेगा, और एहराम आपको जिद्दा से पहले बांधना है, नियत करनी है, तो फिर परेशानी होगी। तो इसलिए एहतियात का तकाजा ये है कि जो हैंड कैरी का आपका 7 किलो का एयरलाइन की तरफ से परमिशन होती है, उसी में आप अपने एहराम की चादरें रखें ताकि वेटिंग हॉल में जाकर आप वो चेंज कर लें। मक्का मुकर्रमा जो दुनिया का सबसे पाकीज़ा और बाबरकत शहर है, हज और उमरा की तमाम तर अरकान वाजिबात सुनन मुस्तहबात मक्का मीना अरफात मुज़दलिफ़ा इन मकामात पर मुकम्मल हो जाते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं, इस्तलाहात हैं, उनको हमें अपने जहन में रखना चाहिए। मक्का जो एक शहर है और कदीम तरीन शहर है, जिसको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अहलिया हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने आबाद किया था, ये वो शहर है जहाँ अल्लाह ताला का सबसे बाबरकत और सबसे अहम घर है, जिसकी निस्बत अल्लाह की तरफ है, जिसे बैतुल्लाह कहा जाता है, अल्लाह का घर। वहाँ जमजम है, वहाँ हजर अस्वद है, वहाँ मकाम इब्राहीम है। ये वो चीज़ें हैं जो दुनिया में कहीं नहीं हैं। ये खसूसियत, अहमियत और फजीलत सिर्फ मक्का मुकर्रमा ही को हासिल है। क़ुरान मजीद में मक्का मुकर्रमा के मुख्तलिफ नाम बयान किए गए हैं। इन अव्वल बैतिम वुदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकम व हुदल्लिल आलमीन फीही आयातुम बय्यिनातुम मकामु इब्राहीम व मन दखलहु काना आमिना। इस आयत में मक्के को बक्का कहा है, बा से है, मीम से नहीं है, तो एक नाम बक्का भी उसका है। इसी तरह कुरान मजीद की सूरह फतह में लफ्ज़ मक्का भी आया है और इसको अलबलद भी कहा गया है। अल्लाह ताला ने इस शहर की कसम खाई है, ला उक्सिमु बिहाद अलबलद, कसम है इस शहर की। इसी तरह मक्का मुकर्रमा को उम्मुल कुरा भी कहा गया है कुरान मजीद में, जिसमें अल्लाह ने फरमाया सूरह अनआम में, वलितुंदिरा उम्मुल कुरा, उम्मुल कुरा में रहने वालों को आप अल्लाह ताला के अज़ाब से डराइए। तो ये आपकी मालूमात के लिए ये मैंने अर्ज़ कर दिया है कि मक्का मुकर्रमा के अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब में मुख्तलिफ नाम हैं। मक्का मुकर्रमा वो शहर है जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, जहाँ पहली वही का नुज़ूल हुआ। वही के नुज़ूल के बाद 13 बरस तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में रहे, और 13 बरसों में अहले मक्का ने जो तकलीफ़ें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचाईं वो इतनी शदीद हैं कि उनकी मिसाल क़यामत तक बयान नहीं की जा सकती। इतनी शदीद तकलीफ़ें पहुँचाई, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा और आप मक्का मुकर्रमा छोड़कर मदीने तैयबा की तरफ चले गए। जब आप मक्का मुकर्रमा छोड़ रहे थे, तिर्मिज़ी में वो अल्फाज इमाम तिर्मिज़ी ने बयान किए हैं
जजवरा एक टीले का नाम है, उस टीले पर खड़े होकर मक्के की तरफ रुख करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, वल्लाह इन्नकी लखैर लखैरु अर्दिल्लाह व अहब्बु अर्दिल्लाह इलल्लाह अज़्ज़ व जल वलौला अन्नी उखरिजतु मिनकी मा खरजतु। अल्लाह की कसम, ज़मीन पर सबसे बेहतरीन ज़मीन मक्के की ज़मीन है और अल्लाह ताला को सबसे महबूब तरीन ज़मीन मक्के मुकर्रमा की ज़मीन है, और अगर इन लोगों ने मुझे मजबूर न किया होता, यहाँ से निकाल न दिया होता, तो मैं कभी मक्के को नहीं छोड़ता। ये मक्के की फजीलत है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है। मस्जिद हराम बैतुल्ला शरीफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलातुन फिल मस्जिदिल हरामी अफ़दलु मिन मिअति अल्फ़ सलातिन। मुसनद अहमद में रिवायत है कि मस्जिद हराम में पढ़ी जाने वाली एक नमाज 100,000 नमाज़ों से अफ़दल है, यानी 100,000 नमाज़ों का अजर है हरम बैतुल्लाह में नमाज का, एक नमाज का अजर ये है। हजर अस्वद एक पत्थर है जो बैतुल्लाह के एक कोने में लगा हुआ है, उसे अल हजरुल अस्वद कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है तिर्मिज़ी में, नज़ल अल हजरुल अस्वद मिनल जन्नति वहु अशद्दु बयादम मिन लबनिन फसव्वदतहु खताया बनी आदम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजर अस्वद को जन्नत से भेजा है, यानी ये पत्थर जो बैतुल्लाह के कोने में नसब है, ये पत्थर जन्नत से आया है। फरमाया कि ये बिल्कुल सफ़ेद था लेकिन बनी आदम के ख़ताओं और गुनाहों की वजह से ये सियाह हो गया है। तो हजर अस्वद बैतुल्लाह की दीवार में लगा हुआ है, वहीं से तवाफ़ शुरू होगा और वहीं पर ख़त्म होगा, यानी तवाफ़ की इब्तदा हजर अस्वद से होती है, जिसका ज़िक्र मैं अभी इंशाअल्लाह करूँगा। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत सही बुखारी में आती है, वो जब तवाफ़ करने के लिए आए और बैतुल्लाह के उस कोने पर आए जहाँ हजर अस्वद लगा हुआ है, तो वहाँ खड़े होकर ये फरमाया उसे बोसा देने से पहले, इन्नी आलमु अन्नक हजर, मैं जानता हूँ कि तू एक पत्थर है, ला तदुर्रु वला तन्फा, तू ना नुकसान पहुँचा सकता है ना नफ़ा पहुँचा सकता है। यानी वो हजर अस्वद जो जन्नत से नाजिल किया हुआ एक पत्थर है और जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से बैतुल्लाह की उस कोने में लगाया था ज़माने जाहिलियत के मौके पर, उस पत्थर के बारे में फरमाते हैं कि मैं जानता हूँ कि तू एक पत्थर है, तू ना फ़ायदा पहुँचा सकता है ना नफ़ा पहुँचा सकता है। वलौला अन्नी रअईतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक़ब्बिलुका मा क़ब्बलतुक, अगर मैंने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे बोसा देते हुए न देखा होता तो मैं तुझको बोसा नहीं देता। यहाँ से हमें तौहीद की तालीम मिलती है, तौहीद का सबक, कि बैतुल्लाह का तवाफ़ बुत परस्ती नहीं है, हजर परस्ती नहीं है। हम जिस हजर का बोसा ले रहे हैं उसके बारे में हमारा अकीदा ये है कि ये नफ़ा नुकसान का ये मालिक नहीं है, नफ़ा नुकसान का मालिक अल्लाह है। और जिस घर का हम तवाफ़ कर रहे हैं वो उन दीवारों की इबादत नहीं कर रहे हैं, बल्कि फलियाबुदु रब हादल बईत, इस घर के रब की इबादत करते हैं, इस घर की इबादत नहीं करते हैं, इस घर का दिल की गहराई से एहतराम करते हैं। क्यों? कि इसकी निस्बत अल्लाह ने अपनी तरफ की, इसे बैतुल्लाह कहा है, तो इसलिए इसका हद दर्जे दुनिया की तमाम चीज़ों से ज़्यादा एहतराम। लेकिन हम न उन दीवारों की इबादत करते हैं न वहाँ लगे हुए किसी पत्थर की इबादत करते हैं, बल्कि इबादत सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की करते हैं।
और इस घर का जो तवाफ़ हम करते हैं वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है, और अल्लाह का हुक्म होने की वजह से तवाफ़ का अमल इबादत है। अल्लाह ने फरमाया वलियत्तवफू बिल बैतिल अतीक, तुम उस पुराने और कदीम घर का तवाफ़ करो। तो इसलिए ये हमें अपने जहन में रखना चाहिए कि हम खालिसतन अल्लाह ताला की इबादत के लिए यहाँ हाजिर हुए हैं, और हमें अपनी पूरी ज़िंदगी में इबादत सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की करनी है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास की एक रिवायत है तिर्मिज़ी में, जिसमें फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल्लाही लयबअथन्नहु अल्लाहु यौमल क़ियामा लहू आइनान युबसिरु बिहिमा वलिसानुन यन्तिकु बिही यशहदु अला मन इस्तमलहु बिहक्किन। कहते हैं अल्लाह की कसम, क़यामत के दिन इस हजरे असवद को दो आँखें अता की जाएंगी जिनसे वो देखेगा, ज़बान अता की जाएगी जिनसे वो बोलेगा, और वो गवाही देगा उन लोगों के हक़ में जिन्होंने ईमान की हालत में उसका इस्तेलाम किया है, यानी उसको छुआ है या बोसा दिया है या उसकी जानिब इशारा किया है तवाफ़ की इब्तदा में। ये फजीलत है इस पत्थर की। मकाम इब्राहीम, एक मकाम है वहाँ बहुत सुनहरे रंग के पिंजरे में एक पत्थर है जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशान हैं। ये वो मकाम है जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की तामीर की थी। हज़रत इब्राहीम दीवार खड़ी करते थे और उनके साहबजादे पत्थर उठाकर लाते थे। अल्लाह ने इस पत्थर को मुलायम कर दिया था जिस पर वो खड़े होते थे, और मुलायम होने की वजह से उनके कदमों के निशान उस पर आ गए, और वो महफूज है आज तक वो पत्थर, वो निशानात उनके कदमों के। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में और आपकी वफ़ात के बाद भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के ज़माने खिलाफत में ये बिल्कुल बैतुल्लाह के साथ लगा हुआ था, लेकिन जब हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने खिलाफत आया तो उन्होंने वहाँ से थोड़ा सा हटा कर आगे की साइड में कर दिया है। जो लोग जा चुके हैं उमरा वगैरह के लिए या हज के लिए पहले, देखा होगा कि थोड़ा सा फासला। लेकिन उस मकाम की अहमियत ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फ़रमाया कि वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, कि मकाम इब्राहीम को तुम नमाज़ पढ़ने की जगह बनाओ, मुसल्ला बनाओ। इसी तरह अल्लाह ताला ने उन आयात में जो मैंने शुरू में पढ़ी हैं इन अव्वल बैतिम वुदिया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्का मुबारकम व हुदल लिल आलमीन फीह आयातुम बय्यिनातुम मकामु इब्राहीम, यानी इस घर में जो अल्लाह का सबसे पहला घर है, सबसे पहला घर मक्के में है और उसमें वो बुनियाद बाबरकत है, अल्लाह ताला की निशानियां हैं, आयात हैं, और उन्हीं में एक मकाम इब्राहीम भी है। लेकिन मकाम इब्राहीम को छूना, उसे बोसा देना ये जायज़ नहीं है। हम उसको देख लें इतना काफ़ी, उस पत्थर को, उन कदमों के निशानात को हम देख लें बस इतना काफ़ी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना उसको चूमा है और ना ही उसको हाथ लगाया है। कुछ लोग नावाफियत की वजह से उसको भी चूमना शुरू कर देते हैं या उस पर भी तवाफ़ के दौरान हाथ लगाना शुरू कर देते हैं, तो इससे बचना चाहिए इस तरह की चीज़ों से। इसी तरह बैतुल्लाह शरीफ में अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है ज़मज़म, माउ ज़मज़म, ज़मज़म का पानी। तारीख तो बड़ी लंबी है, उसको बयान करने का इस वक्त मौका नहीं है, वरना उसकी तफसील बयान हो तो आधा पौन घंटा तकरीबन उसमें लग जाएगा अगर ज़मज़म की पूरी तारीख बयान की जाए। लेकिन वो पानी नहायत बाबरकत पानी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माउ ज़मज़म लिमा शुरिब लहू, माए ज़मज़म जिस मकसद के लिए पिया जाएगा अल्लाह ताला उसको पूरा करेगा। अल्लाह ने उसमें शिफा रखी है
اور اللہ نے اس میں خوراک کے تمام اجزاء شامل کر دیے ہیں. یعنی آپ غور فرمائیے کہ حضرت حاجر علیہ السلام اور ان کے بعد ان کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام جب کھجوریں ختم ہو گئیں جو حضرت ابراہیم چھوڑ کر گئے تھے تو ان کا گزارا صرف اسی پانی پر تھا. یہ پانی خوراک کا کام بھی کرتا تھا. اور بعض صحابہ کے واقعات بھی ایسے ملتے ہیں کہ جن سے پتہ چلتا ہے کہ وہ آئے اس دور میں اسلام قبول کرنے جب مشرکین کا وہاں دبدبہ تھا, چھپ کر رہتے تھے اور زمزم پی کر گزارا کرتے. یعنی زمزم خوراک کا کام بھی کرتا ہے. اور آپ دیکھیں اس پانی کی یہ ایک بڑی اہم صفت ہے کہ آپ لے آئیے برسوں گھر میں رکھ لیجیے, خرابی نہیں ہوتا. میرا تو تجربہ ہے, مشاہدہ ہے کہ دس سال اور بارہ سال پرانی کینیں گھر میں رکھی ہیں اور وہ جناب پانی بالکل ٹھیک ہے, ذائقہ بھی ٹھیک ہے, رنگ بھی نہیں بدلا ہے, کائی بھی نہیں لگ رہی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے اور یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. تو یہ دنیا میں کہیں نہیں. مدینہ منورہ کی کھجوریں تو آج آپ کو یہاں دلی میں مل جائیں گی. جائیے جامع مسجد پر اور مختلف علاقوں میں ہر قسم کی کھجور آپ کو مل جائے گی. لیکن زمزم جیسی نعمت جو ہے وہ مکہ مکرمہ کے علاوہ کہیں نہیں ملے گی. یہاں تو ہم اتنی سی شیشیوں میں کر کے بانٹتے ہیں اور گھروں میں لوگ ایک ایک قطرہ کر کے پیتے ہیں یا اس میں کچھ ملا لیتے ہیں. لیکن وہاں جب رہیں گے مکہ مکرمہ میں تو جتنا پی لیجئے, جتنا چاہے آپ استعمال کر لیجئے, کوئی مسئلہ نہیں. تو اس لیے زمزم کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طواف اور یہ عمرہ اور حج کے احکام بیان کیے ہیں ان میں زمزم کا ذکر بھی ہے کہ زمزم پیجئے طواف کے بعد اور اس کے بعد سر پہ بھی ڈال لیجئے. تو اور بعض علماء کے واقعات بھی ہیں جو صحیح طور پر ہے کہ بیماریاں دور ہو گئیں. یہاں تک کہ ایک صاحب کا واقعہ تو بالکل انہوں نے خود بیان کیا کہ پتھری نکل گئی. وہاں ملتزم ایک مقام ہے خانہ کعبہ میں, حجر اسود اور بیت اللہ کا جو گیٹ ہے دروازہ اس کے بیچ کی جو جگہ ہے اسے ملتزم کہتے ہیں. یاد رکھیے گا نام آپ لوگ بھی ملتزم. وہ دعا کی قبولیت کی جگہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سینہ لگا دیتے تھے, اپنا رخسار رکھتے تھے اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے تھے. تو موقع مل جائے, بھیڑ بہت ہوتی ہے, اگر موقع مل جائے ملتزم تک جانے کا تو ضرور وہاں اس سے چمٹ کر یا کم سے کم اس کے قریب کھڑے ہو کر دعائیں کیجیے گا. تو ایک صاحب نے خود اپنا واقعہ بیان کیا کہ مجھ کو پتھری کی شکایت تھی, زمزم پیا خوب اور ملتزم پر جا کر دعائیں کی, تھوڑی دیر میں پیشاب کی حاجت ہوئی, گیا ٹوائلٹ تو پتھری باہر تھی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ نے اس میں شفا رکھی. تو یہ زمزم کی اہمیت اور فضیلت میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے. اسی طرح ایک مقام ہے منیٰ, ایک بہت بڑا میدان ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ عظیم قربانی پیش کی تھی اللہ تعالیٰ کی جناب میں, جس کی ادائیگی ہم ہر سال اور ساری دنیا کے مسلمان ہر سال عید الاضحیٰ کے موقع پر کرتے ہیں. وہ قربانی کا عظیم واقعہ جس کو قرآن مجید نے ان ھذا لھو البلاء المبین کہہ کر بیان کیا ہے کہ یہ تو سب سے بڑی آزمائش ہے, وہ اسی منیٰ ہی میں پیش آیا تھا. منیٰ میں ایک مسجد ہے, مسجد خیف, بہت بڑی مسجد ہے, قدیم ترین مسجد ہے. اس کے بارے میں روایات میں بیان ہوا ہے کہ تقریباً 70 نبیوں نے اس مسجد میں نماز پڑھی ہے. تو منیٰ ہم جائیں گے انشاءاللہ, منیٰ میں قیام رہے گا اور منیٰ کے ایام ذکر و اذکار کے ایام ہیں, اللہ کو یاد کرنے کے ایام ہیں, دعا کے ایام ہیں, استغفار کے ایام ہیں. وہ خالی سیر و تفریح کے نہیں ہیں. کچھ لوگ اپنے ہوٹلوں پہ چلے آتے ہیں, سارا دن ہوٹلوں میں گزار دیتے ہیں, رات کو آ کے منیٰ میں سو جاتے ہیں. تو نہیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. منیٰ میں قیام کریں اور وہ اپنا وقت, قیمتی وقت ہے, استغفار میں گزاریں. معلوم نہیں زندگی میں پھر منیٰ کے یہ ایام نصیب ہوں کہ نہ ہوں.
तो मिना वो मकाम है जहाँ मस्जिद खैफ है जिसमें 70 अंबिया ने नमाज़ें पढ़ी हैं। अराफात, ये भी एक बड़ा मैदान है और ये हशर का मैदान है। अहादीस में इस बात को बयान किया गया है कि हशर का मैदान क़यामत के दिन वहीं कायम होगा, मैदान अराफात में। अब लोग सोचते हैं कि सारी दुनिया में अरबों खरबों लोग हैं और ये मैदान जो है यहाँ लाखों लोगों की खपत होती है, तो कहाँ से आ जाएंगे? अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं है उसकी हदूद को बढ़ा देना, कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह चूँकि क़ादर मुतलक है और उसी के कब्ज़े कुदरत में ये ज़मीन है, ये आसमान है, ये सारी अशिया हैं, इसलिए वो तौसी कर दे, कोई मसला मसला नहीं। तो वो हशर का मैदान है और वहाँ हाजिरी ही का नाम हज है, अलहज जो अराफा, अराफात में हाजिरी का नाम ही हज है। तो वो भी नहायत बाबरकत मकाम है। अंबिया कराम और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ वकूफ़ किया, खुतबा दिया, लोगों को नसीहतें कें और मगरिब तक वहाँ क़याम करके दुआएँ कें। तो अराफात का मकाम है, उसको अपने जहन में रखें। इसी तरह हम रात गुजारेंगे मुज़दलिफ़ा में। अराफात से 9 तारीख को मगरिब सूरज ग़ुरूब होने के बाद निकलेंगे और रात को मुज़दलिफ़ा एक मकाम है मिना और अराफात के दरमियान में, रात का क़याम वहाँ रहेगा। तो उस रात में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम किया, पूरी रात आराम करके और सुबह फजर के बाद फिर आपने ज़िक्र अज़कार में गुजारा, सूरज के निकलने से पहले तक जब रोशनी हो जाती है। वहाँ भी एक मकाम है जिसको मशरुल हराम कहा जाता है, जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किया है, फ़ैज़ा अफ़ज़तुम मिन अराफ़ातिन फ़ज़्कुरुल्लाहा इंदल मशरिल हराम वज़्कुरूहु कमा हदाकुम, कि जब तुम वापस हो अराफात से तो फिर तुम्हें मशर हराम के पास अल्लाह को याद करना है जैसा कि तुम्हें हिदायत और तालीम दी गई है। तो वहाँ क़याम रहेगा रात को। मशर हराम जिस जगह पर वो एक पहाड़ी हुआ करती थी, वहाँ मस्जिद है और उसका नाम ही मस्जिद मशरुल हराम है। तो कोशिश ये होगी कि उसी के करीब रात गुजारें और फजर की नमाज़ पढ़कर फिर ज़िक्र अज़कार में मशगूल हों, दुआएं करें, उसके बाद फिर मिना के लिए निकलना। ये चंद चीज़ें थीं जो मैंने आपके सामने ज़िक्र की हैं। यहाँ से जैसा कि मैंने शुरू में ज़िक्र किया कि हज तमत्तो की नियत करनी है, कोई किरान की करना चाहे तो कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन वो बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि हम लोग बहुत पहले जा रहे हैं। हज किरान में एहराम नहीं खुलता है, हज के बाद ही खुलता है। तो तमत्तो की नियत करेंगे मीकात से, एयरपोर्ट से अपनी तमाम कागज़ी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद वेटिंग हॉल में जाकर चेंज कर लेंगे, एहराम की चादरें पहन लेंगे, फिर उसके बाद फ़्लाइट में बैठ जाएंगे। फ़्लाइट में बैठ जाने के बाद अब तकरीबन जब सफ़र हमारा 35-40 मिनट रह जाएगा तो मीकात आएगी। जब पानी के जहाज़ का सफ़र होता था तो उस वक्त मीकात हमारी होती थी यलमलम, इसलिए जितनी किताबें पुराने ज़माने में उलमा ने लिखी हैं उनमें हिंदुस्तान वालों की मीकात यलमलम ही लिखी है, अगर आपने किताबें देखी। लेकिन अब नहीं है, पानी के जहाज़ से जब सफ़र होता था तो समंदर ही में एक छोटी सी पहाड़ी है जिसको सादिया कहते हैं, उसी को यलमलम भी बोलते हैं, वहीं जहाज़ रुकता था, एहराम बांधते थे, नियत करते थे और आगे फिर जिद्दा उतरते थे। लेकिन अब हमारा जो जहाज़ है, हवाई जहाज़, वो गुज़रता है ताइफ़ वाली मीकात के ऊपर से। ये यहाँ से जब जाएगा सऊदी अरब में दाखिल होगा तो रियाद होता हुआ रियाज के ऊपर से ताइफ़ आएगा और उसी के करीब एक मीकात है जिसको कर्नुल मनाजिल कहते हैं, उसके ऊपर से गुजरेगा और वो सबसे कम मील वाली मीकात यानी बहुत कम किलोमीटर है।
तो वो तकरीबन 35 मिनट 40 मिनट पहले आती है, जिद्दा लैंड करने से पहले। तो ऐलान कर देता है जहाज़ वाला भी कि अब हम मीकात से गुज़र रहे हैं। तो जहाज़ में बैठकर तो आप सो लें, घंटा दो घंटा कोई मसला नहीं है, जो खाना पीना उसमें मिलेगा वो मिल जाएगा, आराम कर लें कोई। लेकिन जो अखीर का पीरियड है एक डेढ़ घंटे वाला, उतरने से पहले वो सब सबको जाग के रहना कि अब हम मीकात से बग़ैर नियत करे ना गुजर जाए, तलबिया पुकारे ना गुजर जाए। चूँकि हमने एहराम की जो चादरें यहाँ से पहनी हैं ये सिर्फ चेंज किया है, अभी कोई पाबंदी नहीं है एहराम की, लेकिन जब नियत करेंगे मीकात से तो फिर एहराम की पाबंदियाँ हम पर लागू हो जाएंगी और हम फिर कई सारी हलाल चीज़ें हमारे लिए हराम हो जाएंगी। एहराम की नियत हम सिर्फ उमरे की नियत करेंगे, अब जब जाएंगे हज तमत्तो करने वाले के लिए यह है कि उमरे की नियत करेगा। हज की नियत होगी 8 तारीख को मक्के मुकर्रमा से, अल्लाहुम्म लब्बैक का उमरा, अल्लाहुम्म लब्बैक का उमरा, ये ज़बान से भी कहेंगे और दिल में भी इसकी नियत करेंगे और उसके बाद तलबिया पुकारेंगे, लब्बैक अल्लाहुम्म लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। इसको कहते हैं तलबिया, ये कलमा तौहीद है। लब्बैक मैं हाज़िर हूँ, अल्लाहुम्म लब्बैक ऐ अल्लाह मैं हाज़िर हूँ, ला शरीक लक लब्बैक तेरा कोई शरीक नहीं मैं हाज़िर हूँ, इन्नल हमद वन्निअमत लक वल मुल्क तमाम तर तारीफ़ें तमाम तर नियमतें और ये सारा जहान सब कुछ तेरे ही लिए है, ला शरीक लक तेरा कोई शरीक नहीं। तो हमें यहीं से मीकात ही से अपने दिल को हर तरह के शिर्क और कुफ्र से पाक रखना चाहिए, हर तरह की खुराफात से पाक रखना चाहिए और तौहीद को अपने दिल में मजबूती से बिठा लेना चाहिए। अकीदा तौहीद, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के अलावा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं, अल्लाह के अलावा कोई मौत व हयात का मालिक नहीं, अल्लाह के अलावा कोई औलाद का देने वाला नहीं, अल्लाह के अलावा कोई रिस्क देने वाला नहीं, वही मालिक है, वही हाकिम है, वही दुआओं का सुनने वाला है, सारे तौहीद के अज्जा हैं। तो हमें अपने दिल में सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ लौ लगानी है और यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा है। तो तलबिया पढ़ते रहेंगे, लब्बैक पढ़ते रहेंगे, ख़वातीन भी पढ़ें मर्द भी पढ़ें अपने अपने तौर पर, इसलिए इसको याद कर लीजिए लब्बैक। कुछ लोग इसका तलफ़ गलत करते हैं, लब्बैक पढ़ते हैं, गलत है वो, लब्बैक अल्लाहुम्म लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, इसे पढ़ते रहें और अल्लाह ताला को का जिक्र भी करते रहें दरमियान में, दुरूद शरीफ भी पढ़ लें और भी अज़कार पढ़ लें, कोई हर्ज नहीं है। जिद्दा पहुंचने के बाद एयरपोर्ट पर फिर वहाँ वही सब जो कागजी कार्रवाइयाँ होती हैं आप जानते हैं, सफ़र करते हैं, इमिग्रेशन है, फला है, ये है वो है, वो करके फिर उसके बाद आप बेल्ट पर अपना सामान आप वहाँ से ले लेंगे और उसके बाद फिर बस के ज़रिए मक्का मुकर्रमा की तरफ रवानगी होगी इंशाल्लाह। तो ये तलबिया बराबर पढ़ते रहना है, मक्के के रास्ते में भी तलबिया हमें पढ़ते रहना है और कब तक पढ़ना है, बैतुल्ला पहुंचने तक, हरम शरीफ पहुंचने तक हमें तलबिया पढ़ना है। अब हम जाकर अपने होटल में क़याम करेंगे, अगर घंटा दो घंटा आराम कर लें तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि हर आदमी में की ताकत यकसां और बराबर नहीं होती, जवान लोगों की बात अलग है, लेकिन जो बूढ़े लोग हैं हम जैसे लोग तो थोड़ा बहुत आराम भी कर लें तो कोई मसला नहीं है। ऐसा नहीं कि आपको मक्के पहुंचते ही फौरन उमरा करना, ऐसा कोई मसला नहीं, आराम कर सकते हैं। अब बैतुल्ला से हरम से करीब ही ठहरेंगे इंशाल्लाह, वहाँ से उमरे के लिए निकलेंगे और हरम बैतुल्ला में मस्जिद हराम में दाखिला बिल्कुल उसी तरह दाखिला है जैसे मसाजिद में दाखिल होते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद पढ़ना और उसके बाद मस्जिद में दाखिले की दुआ, अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक।
जब अंदर पहुँचेंगे तो बैतुल्लाह पर नज़र पड़ेगी, अल्लाह के घर पर नज़र पड़ेगी। वो समा और वो कैफियत हर एक की अलग होती है, और ऐसी कैफियत होती है जो नाकाबिल बयान होती है। और ख़ास तौर पर वो लोग जो पहली मर्तबा जा रहे हैं, उनकी कैफियत तो कुछ और ही होती है। बाज़ सहाबा किराम की रिवायात में इस तरह की अज़कार मिलते हैं कि जब आपकी नज़र बैतुल्लाह पर पड़े तो वो आप कलिमात हैं कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ मौक़ों पर भी उसको पढ़ा है, उनको पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है। वो मैं अभी आपको बता दूंगा इंशाल्लाह क्या पढ़ना है। हय्यना रब्बना बिस्सलाम वादखिलना दारस्सलाम तबारकता यादल जलाल वल इकराम, ये कलिमात हैं जो बैतुल्लाह पर नज़र पड़ने के बाद पढ़ना चाहिए। ना भी पढ़े कोई आदमी तो कोई गुनाह की बात नहीं है, हर्ज नहीं है। उसके बाद फिर हम बैतुल्लाह के सहन में पहुँचे और हजरे असवद जिस कोने में लगा है वहाँ पहुँचना है, और उसकी निशानी के लिए हुकूमत ने एक हरी ट्यूबलाइट भी वहाँ लगाई हुई है उसके बिल्कुल सामने। उसको भी हम देख लें कि हम हरी ट्यूबलाइट के सामने आ गए कि नहीं। और बैतुल्लाह में भी जो गिलाफ खाने काबा पे लगा हुआ है वो कोना उन्होंने ख़ास कर दिया है फूल बनाकर उस कोने पर, तो बिल्कुल हजर असवद के सामने हम पहुँचेंगे। बोसा लेने का मौका अगर मिले तो सुभान अल्लाह क्या कहने, और अगर नहीं मिलता है हमारा हाथ पहुंच जाए तब भी फिर हम हाथ को चूम लें, हाथ अगर लग जाता है। इसी तरह अगर हमारे पास कोई लकड़ी छड़ी ऐसा है उसको भी हम उस तक पहुंचा दें तो उसको चूम लें, लेकिन जितनी भीड़ वहाँ होती है ये सब मुमकिन नहीं होता है। और मैं हमेशा ये मशवरा देता हूँ हुज्जाज कराम को कि हमेशा भीड़ से बचिए, भीड़ में मत घुसिए। चाहे जो जवाज़ की सूरतें हैं कि ये नहीं तो ये और ये नहीं तो ये, उनमें जो सबसे आसान है वो कर लीजिए। भीड़ में घुसकर मुश्किल में मत पड़िए। तो हजरे असवद के सामने बड़ी भीड़ होती है, और हमारी बहनें भी माएँ भी बेटियाँ भी कभी कभी जोश में आकर उस भीड़ में घुसती हैं। वो एक मुस्तहब अमल है, उस मुस्तहब अमल को अंजाम देने के लिए फ़राइज तक तर्क हो जाते हैं, यानी उनका पर्दा चला जाता है, और किस तरीके से वो बेहाल होती हैं हमने देखा है। दुपट्टा इधर से उधर चला गया, वो चीख रही है, वो चिल्ला रही मर्दों के बीच में, जनाब बुरा होता है। तो बचिए उससे भीड़ से, भीड़ है बिल्कुल जाने की करीब जाने की ज़रूरत नहीं है, और औरतों को ख़ास तौर पे बचना चाहिए। हाँ मैं बताता हूँ उसका भी। तो ये हजरे असवद को हम छू नहीं पा रहे हैं, बोसा नहीं दे पा रहे हैं, तो हमें अभी इशारा करना है उसकी तरफ, और बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर या वल्लाहु अकबर के अल्फाज अहादीस में आए हैं ये पढ़ेंगे हम। उसके बाद जितने चक्कर होंगे सबकी शुरुआत अल्लाहु अकबर से करेंगे। पहले चक्कर में बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर, लेकिन ये हाथ को चूमना साबित नहीं। हाथ जब उसकी तरफ इशारा करेंगे तो हाथ को चूमना साबित नहीं, सिर्फ इशारा कर लें और तवाफ़ शुरू कर दें बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर कह के। अच्छा, बीच में दो तीन बातें रह गई हैं, इसको याद रखिएगा कहाँ हम पहुँचे हैं। एहराम के ताल्लुक से मैं बता दूं ख़वातीन को कि मर्दों ने तो सारे सिले हुए कपड़े उतार दिए और तहबंद और चादर पहन लिया। ख़वातीन का एहराम उनका अपना लिबास है, अलग से कोई स्पेशल चीज़ नहीं है ख़वातीन के लिए जिसे वो कहें एहराम। और एहराम इस कपड़े का नाम नहीं बल्कि ये अलामत है